السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصلاة والسلام على خير العباد الذي أخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد ومن ضيق الدنيا إلى سعتها ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. زبر نہ بن زیر ہو جا زبر نہ بن زیر ہو جا تجھے آگے پیش ہونا ہے. گجرات کے زندہ دل بزرگوں شیر دل نوجوان بھائیوں پھول دل ننے منے ساتھیوں ممتا سے لبریز نرم دل اسلامی مو بہنوں دعوت تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کے سٹیج سے آپ کتاب و سنت کی دعوت گوش گزار فرما رہے ہیں. ہماری آج کی یہ ملاقات محبوب علیہ السلام کی دعوت مبارکہ میں سے چار پانچ اہم موضوعات کے اوپر رہے گی جو ہماری زندگی کا حصہ ہیں. اگر ہم تھوڑی توجہ کر لیں گے اپنی زندگی کو دیکھ لیں گے تو انشاءاللہ ہم اس کائنات کے کامیاب ترین انسان گنے جائیں گے. محبوب علیہ السلام کی دعوت کی یہ خوبی رہی ہے کہ آپ کی دعوت انسان اور انسانیت کے نام تھی، گروہوں جتوں یا جماعتوں کی نہیں تھی. دنیا کا ہر فرد، ہر شخص، بچہ، جوان، بوڑھا، مرد، عورت ایک ہی فکر لے کے صبح سے لے کے شام تلک، شام سے صبح تلک پوری زندگی اپنے بنائے ہوئے دائروں میں بھاگتا دوڑتا رہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں. لیکن وہ کامیابی جسے میں اور آپ کامیابی سمجھے ہیں، کامیابی ہے کہ نہیں، کبھی اس سوال کو لے کے بھی اپنی زندگی کو دیکھنا چاہیے. آئینے کا کام انسان کو نقص دکھانا ہے اور انسان کا کام اپنے اس نقص کو دور کرنا ہے. کہنے والے نے کہا تھا کہ تو کسی اور ہی تجسس میں پڑا ہوگا، وگر نہ آئینہ دیکھ کے تو لوگ سنور جاتے ہیں. دنیا میں سب سے حسین آئینہ، صاف اور شفاف آئینہ وہ کتاب و سنت کا آئینہ ہے. یہ زندگیوں کو سنوارتا بھی ہے، جلا بھی بخشتا ہے، اور اسی آئینے سے پہلا جملہ اٹھا رہا ہوں جس جملے کو بچہ بچہ، مسلمانوں کا ہر جوان، بوڑھا، بزرگ، مرد، عورت سب تقریباً زبانی اپنی زبان کے اوپر پڑھ سکتے ہیں، اور وہ جملہ ہے والعصر. نماز عصر ہو یا وقت عصر ہو،
یہ واو قسمیہ ہے، اللہ تعالی یہ بات حلفن کہہ رہے ہیں، مالک کا حلفیہ بیان ہے، یہ مالک حلف دے کے قسم دے کے شہادت دے رہے ہیں، گواہی پیش کر رہے ہیں، اور گواہ کسے بنا رہے ہیں؟ عصر کو، عصر زمانے کو کہتے ہیں، اور زمانہ اپنی تینوں حالتوں کے ساتھ، ماضی ہو یا حال ہو یا مستقبل ہو، ماضی کا ایک ایک پل، ایک ایک دن، ایک ایک سال، ایک ایک صدی، پوری ہسٹری تاریخ بن کر کے گواہ ہے، والعصر لوگوں کا حال بھی شاہد ہے، والعصر مستقبل اور استقبال بھی گواہی دے رہا ہے، ان الانسان لفی خسر، یہ کامیابی کمانے چلا تھا لیکن ناکامی کی راہ پہ چل نکلا ہے، کامیابی لینے نکلا تھا ناکامی کے رستے پہ چل نکلا ہے۔ ہمارے کئی لوگ یہاں سے ایجنٹو کے ہاتھ چڑھتے ہیں، لاکھوں روپے دیتے ہیں، ادھار اٹھاتے ہیں، ان کی جیبیں بھرتے ہیں، اور انہیں سبز خواب دکھائے جاتے ہیں کہ باہر کی دنیا میں جا کے، اس جہان میں جا کے، وہ سات سمندر پار جا کے کامیاب روزگار ملے گا۔ کچھ وقت لگا آنا، کما آنا، بیوی بچے آج قربانی دے لو، کل واپس لوٹو گے تو گھر اچھا بنا ہوگا، بچوں کا مستقبل بن جائے گا۔ وہ کامیابی کی سوچ لے کے پیسے دے کے یہاں سے بھاگتے ہیں، آگے چلتے ہیں، کہیں پہاڑوں میں، کہیں غاروں میں، کہیں سمندروں کے تھپیڑوں کی نظر ہو کے وہ اپنی جان پہ کھیلتے کھیلتے آخر موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں، نہ پچھلوں کو خبر نہ اگلی منزل ملتی ہے۔ میرے بھائیو، رب کا کلام بھی سچا، فرمان بھی سچا، حلف بھی سچا، قسم بھی سچی، میں اور آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور کامیابیاں دو ہیں، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا، یہ دنیا بھی پورے حسن اور جمال کے ساتھ کامیابی سے ہم نے سمیٹنی ہے، وفی الآخرت حسنا، اور آخرت کا پورا حسن، اس کی اچھائیاں، بھلائیاں، خیر، وہ بھی ہم نے سمیٹنی ہے۔ کامیابی کیا ہے؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جس بندے کی دنیا کچھ ایسی ہو جائے کہ جب اس کا رزلٹ آئے اور نتیجہ آئے، وہ رب کی ناراضگی سے بچا کے جہنم کی آگ سے محفوظ کر دیا جائے، اور رب کی رضوان پا کے وہ جنتوں کا مہمان بنا دیا جائے، یہ ہے کامیابی۔ حضرات، اس حوالے سے مجھے جن چیزوں کی طرف توجہ دلانی ہے، ان میں سے کامیابی کا پہلا رستہ وہ علم ہے، فاعلم انہ لا الہ الا، اور پیغام ہے آج کی اس کانفرنس میں، دعوت ہے کتاب و سنت کی کہ سائنس پڑھا کرو۔ یہ دنیا میں بھی آپ کو کامیاب کروائے گی، عقبہ میں بھی آپ کی کامیابی کا سامان بنے گی۔ سائنس سے میری مراد بایو نہیں ہے، یہ آرٹ ہے، زوالوجی نہیں ہے، یہ بھی آرٹ کا شعبہ ہے، ایک آرٹ ہے، نہ میری اس سے مراد کیمسٹری ہے، نہ انجینئرنگ ہے، نہ ڈاکٹری ہے، یہ ہماری زندگی کے حسن ہیں اور انہیں ہم نے زندگی میں لینا ہے۔ پہلے فرق سمجھ لیجئے، آرٹ فن ہوتا ہے، فن کسی سے بھی آپ دیکھ کے، سن کے سیکھ سکتے ہیں، سائنس وہ باریک سے باریک، دقیق سے دقیق علم ہے جو بسا اوقات آنکھ کو دکھتا ہی نہیں، سماعتوں سے ماورا ہوتا ہے اور سوچوں سے بہت پرے ہوتا ہے۔ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، وہ مائکروسافٹ ٹیکنالوجی
जिसे माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजी इंजीनियर वो भी नहीं जान सकता और पहचान सकता, वो साइंस है अल्लाह की जिसे वही के जरिए जमीन पे उतारा है। और ये जो साइंस के नाम पे मैं और आप पढ़ रहे हैं, ये बड़ी जरूरी और अहम चीजें हैं, मगर आर्ट हैं, और ये सारी मौत के साथ खत्म हो जाती हैं। हजरात, इसीलिए आगाज करता हूं, आप अपने बच्चों को पढ़ाएं और डॉक्टर बनाएं, जीने के लिए, बीमारियों से बचने के लिए, दुख दूर करने के लिए, आसानियों के लिए, आसाइश के लिए, इजी लाइफ के लिए, सांस लेने के लिए और उसकी मुश्किलात को दूर करने के लिए, बसारत के लिए, जो जो भी एरर्स हमारी बॉडी में आ रहे हैं इनको दूर करने के लिए, तिब की, मेडिकली, फिजिकली, होम्योपैथी, एलोपैथी, हमें जरूरत है फिजिशियंस की, सर्जन्स की, जर्राहीन की, तबीबों की और हकीमों की। इसमें कोई दूसरा नुक्ता नहीं है, कोई दूसरी राय नहीं है, दो टोक बात है। आप मेहनत करें, पैसा लगाएं, बच्चों को मेडिकल पढ़ाएं, बायो पढ़ाएं, जिंदगी के एक एक उलझन के पहलू पढ़ाएं, सुलझने ढूंढें, बड़ी अच्छी बात है। और अगर आप ये कर चुके हैं तो मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूं कि आपने उम्मत का एक मसीहा बनाया है। लेकिन ये बात इलम में रहे, इलम अरबी का लफज है जिसकी ट्रांसलेशन इंग्लिश में साइंस होती है। इलम में रहे, दुनिया के सारे डॉक्टर मिलके आपकी कब्र के कीड़े नहीं मार सकते, सारे डॉक्टर मिलके। आपको मुबारक हो, आपने अपने बच्चों को, पूरी फैमिली को, विद वाइफ, MBBS, मियां बीवी बच्चों समेत, टोटली आप डॉक्टर्स की फैमिली हैं, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन यह सफर अधूरा है और मौत के साथ खत्म होने वाला है। इस जहां से आगे जहां और भी है, उन अगले जहानों में जो चीज काम आती है उसे साइंस कहते हैं, और वो आसमान से रब ने किताबो सुन्नत की शक्ल में अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारी है। डॉक्टर बन गए हैं तो थोड़ी जरा आगे सोचें, यह दावत है आज की। मेरे शहर में बाहर की दुनिया से पढ़ के यहां आके हॉस्पिटल बनाने वाले, बच्चों की दुनिया में एक नाम पाने वाले डॉक्टर के पास बच्चे का बाप बैठा है, बच्चा बीमार है, और डॉक्टर साहब के मुंह से एक जुमला निकला कि यार जिंदगी गवा बैठा है ये बच्चे के भी और अपने भी। वो सताया हुआ था हालात का, मारा हुआ था बच्चों की तकालीफ का। कहने लगा, डॉक्टर साहब ये तो तकलीफें टल जाएंगी, मेरे रब का शुक्र है मैं इन तकलीफों के भी बावजूद अपने रब से बेवफाई नहीं करता, सारी तकलीफों के बावजूद मैं रब का बेवफा नहीं हूं। आपने जवाब दे दिया, कोई बात नहीं, एक ना एक दिन मौत आ जाएगी, मौत सारी बीमारियों की शिफा है। यहां तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन ना पाया तो किधर जाएंगे। पूछा, डॉक्टर साहब मेरी तो चले ये जिंदगी खराब हुई है, आपने डॉक्टरी के अलावा भी कुछ पढ़ा है? कोई नमाज रोजे की कभी फिक्र की है? कहते नहीं, मेरे से फुर्सत ही नहीं मिलती। कहने लगे, मेरी तो ये दुनिया गई, तेरी उकबा भी गई, अगले 10 जहान भी गए। कहते वो मुझे कह के उठ के चला गया, डॉक्टर साहब ने मुझे फोन लगाया, वो मुझे जानते थे मैं नहीं जानता था, अपनी राम कथा सुनाई सारी। कहने लगे कि मुझे कोई उस्ताज दें जो अरबी पढ़ा सके, अरबी पढ़ा सके। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे जी आज एक जाता हुआ आम आदमी मेरे दिल पे वो चोट लगा गया है जो कभी नहीं लगी थी, पहाड़ों से भी गिर के कभी आती नहीं खराश, और नरम लफ्जों से भी लग जाती है चोटें अक्सर। कहते हैं लफ्ज तो जो थे ही थे, जो उसका लबो लहजा था, लफ्ज आतिशफिशा नहीं होते, लहजे आग लगा देते हैं, वो मन को अंदर ही अंदर जो है सुलगा रहा है। अल मुख्तसर, मैंने
بندوبست کیا، انہوں نے عربی سیکھی، پھر قرآن مجید ناظرہ پڑھا، پھر حفظ کیا، پھر اس کا ترجمہ سارا کلینک ٹائم میں، پھر صحیح البخاری پڑھی، کتب احادیث پڑھی، اور آج ماشاءاللہ وہ ڈاکٹر اپنی ڈاکٹری میں پوری مہارت کے ساتھ اس لیول کا عالم ہے کہ الحمدللہ وہ اگلے جہانوں کی تمام معلومات خود ہی نہیں رکھتا بلکہ اپنے پیشنٹس کو، مریضوں کو، لواحقین کو، اور یہاں تک کہ مجھے کہیں ایمرجنسی میں آگے پیچھے یونیورسٹی جانا پڑ جائے اور جمعے میں نہ پہنچ سکوں تو جمعہ وہ ڈاکٹر صاحب پڑھاتے ہیں، بلاتی ہیں موجیں کے دریا میں اترو، کہاں تک چلو گے کنارے کنارے، ہم نے کنارے ڈھونڈ رکھے ہیں۔ حضرات آئیے، آج اس دنیا میں ہمیں بڑی بڑی بلڈنگیں اٹھانی ہیں، گھر بنانے ہیں، پلازے بنانے ہیں، ہمیں بڑے میگا سٹرکچرز کے اوپر کام کرنا ہے، دنیا کو ملانا ہے، ہمیں پل بنانے ہیں، انجینئرنگ کی ضرورت ہے۔ اپنے بچوں کو میتھ پڑھائیے، جیومیٹری پڑھائیے، انجینئرنگ میں لائیے، ان کو یہ سارے فنون سکھائیے، ایک ایک اینگل کے اوپر بڑی تیز نظریں رکھ کے، ہیوی مٹیریلز کو استعمال کر کے یہ دنیا کو مضبوط سے مضبوط چھتیں دیں، ملٹی سٹوریز سینکڑوں کی تعداد میں بنتی ہوئی یہ بلند و بالا فلک کو چھوتی ہوئی بلڈنگیں ضرورت ہے آج کی۔ لیکن دنیا کے سارے انجینئر مل کے آپ کی قبر، میری قبر، اللہ نہ کرے ایک انچ تنگ کر دی جائے تو یہ اسے کھلا نہیں کر سکتا۔ لہذا اسے کل متا نہ سمجھیے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، سفر ادھورا ہے، انجینئرنگ ضرورت ہے، مگر یہ حسن ہے دنیا کا، آگے اگلے جہان موت کے ساتھ ساری انجینئرنگ، ساری مہارتیں یہیں کی یہیں رہ جائیں گی، آگے خالی ہاتھ نکلا تو کیا نکلا۔ حضرات ضرورت ہے میں اور آپ اپنے بچوں کو الیکٹریشن بنائے، بلڈنگ ادھوری ہے اگر اس کے اندر بجلی کا کام نہیں ہوتا، لائنیں سیدھی کرنی پڑتی ہیں، جوڑ جوڑنے پڑتے ہیں، پاور دینی پڑتی ہے، دنیا کو جگمگ کرنا ہے، روشنیاں دینی ہیں، بڑے بڑے کمال کے میرے رب نے اس دنیا میں اس فن کے ماہرین بنائے ہیں اور وہ ان علوم کو جانتے پہچانتے ہیں، رب نے کمال کی سوچیں دی ہیں۔ آپ کو مبارک ہو کہ آپ کا بچہ الیکٹریشن بن گیا ہے اور وہ بیت اللہ میں جا کے بجلی کا نظام سنبھالے بیٹھا ہے، مبارک ہو۔ لیکن ساری دنیا کے الیکٹریشن مل کے اللہ نہ کرے میری آپ کی قبر اندھیری ہو جائے تو اس میں ایک بلب نہیں جگا سکتے۔ یہ روشنی کے لیے سائنس پڑھ، اور اس سائنس کا نام ہے کتاب و سنت، جڑا رہے۔ اور یہ جو آج بدنام کیا جا رہا ہے نا، مساجد کو، مدارس کو، علماء کو، اہل علم کو، اہل دین کو، کتاب و سنت کو، حاملین علوم اسلامیہ کو، یاد رہے وہ ادھورے ادھورے سفر لے کے، وہ تجھے مجھے چاند کا جھانسا دے کے مرعوب کر کے بیٹھے ہیں کہ ہم چاند پہ پہنچ گئے ہیں، تسی ایتھے ہلی جاندے ہو۔ نہیں، اسے بتا۔ جب میں نے بلب کے بارے میں پڑھا تھا تو اس کے موجد کا بھی مجھے بتایا گیا تھا، جب میں نے فون کی ایجادات اور اس کی بنیادی ایجاد اور پہلے دن کے بارے میں پڑھا تھا تو موجد کا نام بھی پڑھا تھا۔ میں نے سفر اپنا ایجاد تک نہیں، موجد تک بھی گیا تھا۔ ارے چاند تک سفر کر گئے ہو، چاند پہ تم نے جا کے ستاروں پہ کمندے ڈال لی ہیں، لیکن ان کہکشاؤں کا، ان گلیکسیز کا، نظام شمسی کا، ان کروڑوں اربوں کھربوں ان گنت لا تعداد سیاروں کے اس نظام اور سسٹم کا، اس سورج اور چاند تک چلے گئے، اگر اس کے خالق اور مالک تک نہیں پہنچے تو میاں سفر ادھورا ہے۔ سائنس پڑھا کر وہ کتاب و سنت میں۔ حضرات آج میری دنیا میں رہتے ہوئے بڑی ضرورت ہے، وکیل بنے، لوگ جج بنے، مسائل ہیں حل کرنا ہے، آپ ان کو لا پڑھائیں، بچوں کو ڈگریاں دلوائیں،
फिर इनको काम पे लेके आए, ये प्रैक्टिस पे उतरें, बार बनाए, फिर सिस्टम को चुने, निजाम में आए, सदर बने, ये बड़े बड़े जज बने। लेकिन याद रखना, ये सिविल, ये सेशन, ये हाई, ये सुप्रीम कोर्ट, ये वफाकी शरी अदालतें, ये तेरी मेरी पंचायतें धरी की धरी रह जाएंगी। ये दुनिया के सारे वकील मिलके कब्र में आने वाले दो फरिश्तों से बात करके तेरी मेरी वकालत नहीं कर सकते। अगर वकालत करनी है, इस आलतन तुझे खुद, आपको जो ऑर्डर आता है ना अदालत की तरफ से, कभी आपने पढ़ा, उसमें लिखा होता है इस आलतन या वकालतन मिली है। वकालतन में इनके वकील के साथ आई है, इस आलतन आप खुद भी आ सकते हैं, बनफसे नफीस असले असील भी आ सकते हैं। कबर है जहां वकालतन या इसालतन मिला जा सकता है, लेकिन बेटा वकील नहीं, भैया वकील नहीं, अम्मा वकील नहीं, बाबा जानी वकील नहीं, ददियाल ननियाल ससुराल वकील नहीं। अल कुरान हुज्जत लकाउ अलैक वनुनज़िलु मिनल कुरान, जो आसमान से रहमान ने साइंस उतारी है, यही वकील बनके तेरे लिए दलील बनके ये अगले आने वाले कबर नशर हशर महशर वो मयादीन वो सिरात वो वहां पे मीजान वो अमल नामे मिलने के जहान वो अल्लाह के अरश के जहान वो जहन्नम और जन्नत के जहान, उन पे अगर तेरा कोई साथी बन सकता है तो ये आसमान से उतरी हुई साइंस पढ़ाकर यौम यफिरुल मरउ मिन अखीहि व उम्मीहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनी, ये जिनको तुमने वकील बना रखा है ना इन रिश्तों के साथ, ये दुनिया में शायद तेरे काम आ जाएं, लेकिन अगले जहान में तेरे काम आने वाले नहीं हैं, ये फरार हो जाएंगे। हजरात, आज सिक्योरिटी के खदशात हैं, पुलिस की जरूरत है, हमें कमांडोज की जरूरत है, हमें एयर फोर्स की जरूरत है, हमें बहरिया की जरूरत है, नेवी के अंदर भर्ती करवाइए, जवान उठाइए, फौजी कमांडर बनाइए, बहरी और बर्री महाजों पे खड़े कीजिए, बड़े बड़े ओहदों पे ले जाइए, इनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना दीजिए। मुबारक हो, इन ओहदों की जरूरत है, लेकिन ये सारे कमांडो पुलिस और फौज मिलके कब्र में आने वाले दो फरिश्तों को आपसे पीछे नहीं हटा सकते। उन्होंने आना है, वो कैसे रुकेंगे, वो कैसे लौटेंगे, वो कैसे, ये साइंस तुझे किताब और सुन्नत से मिलेगी। आपने जो पढ़ा है मुबारक हो, लेकिन अधूरा पढ़ा है तो फिर फिक्र हो। हजरते गिरामी, आप अपने बच्चों को हालात के तकाजों के मुताबिक माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजी इंजीनियर्स बनाइए। माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजी ने इस वक्त अपना नाम कमा रखा है, हर चीज बारीक से बारीक होती चली जा रही है, ज्यादा से ज्यादा डाटा थोड़ी थोड़ी जगह में दिया जा रहा है, ऑडियो वीडियो, हमारा सोशल मीडिया, साइबर और दुनिया जहान के ये लगे हुए जाल, ये नेट, सब कुछ मुबारक। सीखिए, बहुत दूर तक जाइए। आज दुनिया एक गुगली की मार पे खड़ी है और उंगलियों के नीचे रिसर्च का जहान खड़ा है, सब कुछ अपनी जगह, लेकिन इतना तो ढूंढ। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वल तंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द। इंसान भी कितना अजीब प्लानिंग करने वाला है, पूरी जिंदगी की प्लान करता है, लेकिन उसमें मौत को अपनी प्लान में शामिल नहीं करता कि अगर ये आ गई तो फिर क्या होगा। शामिल करें इसे जिंदगी में। माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजी इंजीनियर बच्चा बन गया, लाखों में अर्निंग आने लगी, दुनिया का हुसन है, मुबारक हो, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना। लेकिन मेरे भाई, आपकी रीढ़ की हड्डी के आखिर में दुमची की जगह पे लगा हुआ वो छोटा सा ट्रैकर आपकी जिंदगी की एक एक पल की ऑडियो वीडियो बना रहा है,
सारे माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजिस्ट मिलकर के, इंजीनियर्स मिलकर के आपके उस डेटे को डिलीट नहीं कर सकते। ये कयामत के दिन खुल के ऑडियो वीडियो सामने आना है। इसके लिए साइंस पढ़। ये डिलीट हो सकता है, कैसे हो सकता है? मुनफाइल हो के गुनाहों पे कभी रो तो सही, मुनफाइल हो के गुनाहों पे कभी रो तो सही, नारे दोजख को बुझा देगा ये आंसू तेरा। आज वैली है, आज मौका है, ये तुझे खुद करना है। लेकिन याद रख, अगर यहां ना हुआ, पूरी फैमिली, पूरा खानदान, पूरे ग्रुप्स के ग्रुप्स, ये इंजीनियर्स मिलके इकट्ठे हो जाएं और तेरे साथ बैठ के रोने लगे, तो इन आंसुओं की कदर नहीं पड़नी। कदर आज है, किसी के एक आंसू पे हजारों दिल धड़कते हैं, किसी का उम्र भर रोना यूं ही बेकार जाता है। कयामत के दिन लोग इतना रोएंगे, इतना रोएंगे, इतना रोएंगे। महबूब अलैहि सलातो व सलाम फरमाते हैं कि बड़े बड़े समंदर बह निकले और उनमें बहरी बेड़े चल जाएं, इतने आंसू होंगे, रोएंगे लोग, लेकिन उन आंसुओं की कदर नहीं होगी। आंसू आज अगर बहाएगा तो ये तेरे पिछले जितने भी रिकॉर्ड में नेगेटिव पहलू हैं, ये उनको डिलीट करवा के, बल्कि उनको नेकियों में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, बदल दिया जाएगा। ये तेरी मेरी कोशिश होनी चाहिए। इसके लिए साइंस पढ़, जो आसमान से किताब सुन्नत की शक्ल में रब ने अपने महबूब पे उतारी है। आप बेहतरीन काश्तकार बने, बच्चों को बनाएं, जिम्मेदार बनें, फसलें उगाएं, बागात लगाएं, लेकिन सारे बच्चे मिलके, काश्तकार मिलके, जिम्मेदार मिलके तेरी मेरी कब्र में सब्जा नहीं कर सकते। बच्चों को नक्शा नवीस बनाएं, आज जरूरत है, लेकिन ये सारे मिलके तेरी मेरी कब्र में, तेरी मेरी कब्र में एक रोशनदान नहीं दे सकते। बच्चों को आईसीएस करवाएं, इनको कंप्यूटर का माहिर बनाएं, बड़े बड़े डिप्लोमे दिलवाएं, लेकिन सारे कंप्यूटर के माहिर तरीन ये साइंसदान, ये पता है क्या है? मिलके आपकी कब्र में जन्नत की विंडो इंस्टॉल नहीं कर सकते। आज के दौर की ये आज की जुबान में बातें करने का मकसद सिर्फ इतना था कि कुछ लोग इन चीजों के दुश्मन बने हुए जी, ये नहीं होना चाहिए, वक्त जाए। ये वक्त जाए नहीं है, ये जिंदगी का हिस्सा है, ये आज की डिमांड है, ये आज का मुतालबा है। हमें दुनिया में रहना है, इन चीजों को भी लेना है, लेकिन इनको टोटल मालूमता नहीं समझना। इकबाल ऐसे नहीं कह गए थे कि इस जहां से आगे जहां और भी हैं, और कुरान ऐसे नहीं कह रहा, इंसान तेरे सामने कुछ और भी है। या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, और दूसरी जगह कहा या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी, ओ मेरे बंदे तेरा हर कदम तुझे मेरे करीब सरपट दौड़ा के मेरे करीब ला रहा है। आ या ना आ, मस्जिद बुलाती है बेशक ना, कबर बुलाती है तू ना आ, लेकिन तेरा हर दिन, हर दौड़, हर स्पीड, हर गाड़ी, हर ट्रैक, हर रास्ता, तेरी हर शहरा, तू यू टर्न ले या ना ले, तू मेरे करीब लाया जा रहा है। तेरे केक कट रहे हैं, खुशियां हो रही हैं, सालगिरह मना रहा है तू, बड़े खुशी के फंक्शन ला रहा है। तेरे लिए कभी हैप्पी न्यू ईयर है, कभी वैलेंटाइन है, तेरी जिंदगी में निकाह भी है, बड़ी खुशियां हैं, लेकिन याद रख तेरी हर खुशी हर गमी चाहते हुए ना चाहते हुए तुझे मेरे करीब कर रही है। तो फिर जब बहुत करीब होते चले जा रहे हैं, तो पहले नंबर पे इलम पढ़ें। इलम साइंस को कहते हैं, और हकीकी साइंस वो है जो आसमान से रब ने उतारी है, जिसे पता है कि कब्र कैसे, सकारात कैसे। सारी दुनिया के, आप सारी दुनिया के इन हिल्लर इकट्ठे कर लें, सकारात में होने वाली तलखी को, सकारात में मिलने वाली तलखी को, बंद होने वाली सांस को, और पिंडली पे चढ़ने वाली पिंडली को, ये नरम नहीं कर सकते, उतार नहीं सकते। लकीनु मौता कुंबिला इलाहा इल्लल्लाह, उस मौके की साइंस मोहम्मद रसूलुल्लाह ने दी है कि कलमा पढ़ो, कलमा पढ़ाओ। मन काना आखिर कलाम ही ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्नत,
یہ کلمہ اتنی آسانیاں کر دے گا، ادھر روح نکلے گی ادھر جنت سامنے ہوگی۔ حضرات، دوسرے نمبر پہ زندگی کو قیمتی بنانا ہے تو اپنے ایمانوں پہ نظر ثانی کریں۔ ہم سب مومن ہیں، کوئی دوسری رائے تو نہیں، لیکن یہ دعوت انسانوں کے لیے ہے۔ اللہ نے سورہ نساء میں بڑے کھلے لفظوں میں بغیر لگی لپٹی کے ایک آیت اتاری ہے اور کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، مومنو مومن بنو، مومنو پہلے بھی مومن ہے، پھر اللہ کہہ رہے ہیں مومن بنو۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے ہم حاجی صاحب کو کہیں حاجی صاحب حاجی بنو، حاجی صاحب۔ اس کا معنی یہ نہیں کہ ایک حج اور کرو، اس کا معنی یہ ہے کہ وہ کام نہ کریں جو حاجیوں کو زیب نہیں دیتے، جو حاجیوں کو زیب نہیں دیتے۔ اللہ بھی کہنا چاہتے ہیں مومنوں مومن بنے ہو تو وہ نہ کرو جو ایمان کو زیب نہیں دیتے۔ کہنے والے نے کہا تھا حج بھی کیتی جاندے ہو تے لہو بھی پیتی جاندے ہو، حج بھی کیتی جاندے ہو۔ فیصلہ باد ایک محلے سے حج کرنے کے لیے حاجی صاحب تیار ہوئے ہیں فیملی کے ساتھ، کرانے والے نے کہا حاجی صاحب میرا بل تو دیتے جائیں، اللہ نے آپ کو اتنا پیسہ دیا ہے، آپ فیملی کے 9 افراد کو لے کے حج پہ چلے ہیں۔ تو کہتے ہیں وہ سال الا میں موڑی آنا، میں کہڑا اتنے کرین تھلے آ جانا، پاجی میرے تھوڑے جے پیسے نے موڑ جاؤ۔ وہ کہندا یار آ کے دے دوں، حج کر کے واپس آئے، آتے ہی کرانے والے کو گلے لگے، السلام علیکم، کڈ کھاتا، بڑا خوش ہویا، کہندا جی سنیا سی حج مبرور دی نشانی ہے کہ بندہ بدل جاندا ہے، کہندے ہاں ہاں کڈ کڈ کھاتا، کڈ نکالا میرا نام کڈ، کتھے وے آئے ارے کر، کہندا پینسل پھڑ، انہیں سمجھا کراس کرن لگے پیسے دین لگے، کہندے آ میرے نام دے موڈ نہ حاجی لکھ دے۔ حج بھی کیتی جاندے ہو تے لہو بھی پیتی جاندے ہو، دلان دے پھٹ تسیندے نہیں ٹوپیاں سیتی جاندے ہو۔ دل دے پاک پوتر حجرے پری پلیتی جاندے ہو، فرض پلائی بیٹھے ہو تے نفلا نیتی جاندے ہو۔ اما نے کہا بیٹا بڑی تکلیف میں ہوں، انسولین لا دے۔ کہندا ماں میرے کول اینے پیسے ہے ہی نہیں، روز میں تینوں کتھوں دیا کراں، توں تے بس کدی پوچھے ہی نہیں بھی کچھ لبدا بھی ہو کہ نہیں۔ ماں چپ ہو گئی، اللہ پوت تینوں ہور دے وے، میں تینوں کی کہنا ہے، جس کی ذمہ داری فرض تھی اس کے ساتھ یہ کہہ کے نکلا، مس کال آئی، بیک رنگ کی، سلام علیکم، وعلیکم السلام، کتھے رہ گئے ہو، کئی دن ہو گئے لفٹ ہی کو نہیں، کی ہویا ہے؟ اکھے پنجاواں دا ایزی لوڈ تے کراؤ۔ ہاں ہے صدقے میں ایڈا ہی رہ گیا، پنجاواں دا کیوں، میں 500 دا بھیجن لگا۔ فرض پلائی بیٹھے ہو نفلا نیتی جاندے ہو، کھا کھا مال یتیماں دا پج پج مسیتی جاندے ہو۔ کچھ سانو بھی دسو لالا جی کی کیتی جاندے ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، مومنو مومن والے کام کرو۔ جی میں پیو اپنے پتر نو کہن دیا ہوندا بندے دا پتر بن، آپ کا پتہ نہیں ہوتا، ہمارا فیصلہ باپ تو سامنے سے کہتا اور میں تینوں کھوتے دا دسنا۔ اس کا یہ مقصد نہیں تھا کہ وہ کہہ رہا ہے، وہ بندے کے بچہ بن کیوں کہہ رہا ہے کہ کام بندوں والے کر، کام انسانوں والے کر۔ یا ایھا الذین آمنوا، جو ایمان لائے ہو تم نظر ثانی کرو، جو نہیں لے کر کے آئے تم سوچو، کیونکہ زندگی ایمان سے قیمتی بنتی ہے۔ ایمان نہ ہو ساری دنیا کی جمع پونجی منہ پہ مار دی جاتی ہے۔ حضرات مثال اٹھانا چاہ رہا ہوں، اللہ کرے سمجھ آ جائے۔ میں نے دنیا کے ایک بہت بڑے سردار کی زندگی پڑھی ہے، ریئل میں اس کا سر بہت بڑا تھا اور اس کے سر پہ پگڑی سجدی تھی، پنچایت کا سرپنچ تھا، نام چلتا تھا، جمع مال پونجی پیسہ بڑا تھا، کمائی ملٹی نیشنل کمپنیاں تھی، لئیلاف قریش قریشی تھا، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، موسم سرما و گرما کے الگ الگ تجارتی روٹس کا مالک تھا، بیت اللہ کا متولی تھا، کعبۃ اللہ کے سائے میں رہتا تھا،
कुरैशी हाशमी मुतलबी था, रंग बड़ा हसीनो जमील था, शक्ल सूरत बड़ी प्यारी नियारी थी, मेरे महबूब का रिश्तेदार भी था, सगा चचा था और नबूवत वाले खून का एक हिस्सा था। लेकिन उस शख्स को कि जिसने मेरे महबूब की विलादत पे माल पैसा जमा पूंजी खुशी लौंडी लहरा दी आजाद कर दी, लेकिन जब ईमान नहीं ला पाया, एक ही कमी मुझे उसकी जिंदगी में नजर आई है कि जब महबूब ने कहा कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ईमान नहीं लाया। ईमान का नक्स, ईमान की कमी, क्या हुआ? रब ने कह डाला तब्बत यदा अभी लहबिम वतब, तेरा वो हाथ जो तूने मेरी महबूब की खुशी में लहराया था, लौंडी को आजाद किया था, मैंने वो भी बर्बाद कर दिया, और वो हाथ जो उंगली तूने मेरे महबूब की ईमान की दावत पे उठाई थी, तब्बल्ला का सायर अलियाम, मैंने वो भी बर्बाद कर दिया। मा अग्ना अनहु मालहु व मा कसब, तेरे माल पूंजी भी तेरे मुंह पे मार दी। सयसला नारन जात लहब, शोलों वाली आग में ना डालो मुझे रब मोहम्मद न कहना। मैं कुरान मुकम्मल नहीं होने दूंगा जब तक ये बयान नहीं आएगा, जब तक तू थुटकारा नहीं जाएगा, फिटकारा नहीं जाएगा, आग के शोलों में दिखाया नहीं जाएगा, हाफिज हाफिज नहीं बनेगा जब तक सीने में ये सीन महफूज नहीं करेगा। मैं किताबुल्लाह की तिलावतें मुकम्मल नहीं होने दूंगा, मैं मुसल्ला मुकम्मल नहीं होने दूंगा तरावी जब तक यह तज़करा नहीं किया जाएगा। लोगों खामी क्या थी? ईमान नहीं था। सरदारियां भी गई, ताकतें भी गई, कुवतें भी गई, नजाकतें भी गई, लताबतें भी गई, हुसन भी गया, जमाल भी गया, सरदारी भी गई, बुजुर्गी भी गई, ठाठ बाठ भी गई, आन शान भी गई, शौकत अरूज सारी रिफतें बुलंदियां कहीं की ना रही। दूसरी तरफ मुझे एक बच्चा मिलता है, अफ्रीका में पैदा हुआ है, इरिटेरिया हबशा का इलाका है, पैदा होते अगवा कर लिया गया है, गले में रस्सी डाल करके मंडी में बेच दिया गया, बिकता बिकाता मंडी मक्के की मंडी में आ गया है, और यहां मक्के के एक सरदार ने उमैया ने उसे खरीद लिया है, रस्सी डली हुई घर में ले आया है। नक्शनैन कुछ ऐसे हैं कि सर के बाल काली मर्चों की तरह मुड़चे हुए, माथा आगे को बड़ा हुआ, आंखें पीछे को धसी हुई, होठ मोटे मोटे, नाक बैठी हुई, काला सिया वजूद, पांव चपटे हैं, लेकिन जब कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा उठी है ना, ये ईमान ले आया है, और ईमान के इस जाम को जब पिया है और ईमानी नशा चढ़ा है। उमैया ने, मक्का वालों ने इस नशे को उतारने के लिए आग जला के कोयले बना के ऊपर इसे लिटा के सीने पे पत्थर रख रख के उतारने की कोशिश की है, मगर ईमान लाके वफा नहीं बदला। उस ईमान की वजह से रब ने कीमती कितना किया है, आका को बुलाया, मेराज करवाई, जिब्रील लेके गए, जन्नत और जहन्नम के निजारे दिखाए गए, जन्नत का एक मंजर अजीब सा है, ऑडियो है वीडियो नहीं है, कोई नजर नहीं आ रहा लेकिन चल रहा है, नजर नहीं आ रहा, वीडियो नहीं दिख रही, ऑडियो सुनाई दे रहा है। कहा कौन है ये? कहा महबूब आपका दीवाना बिलाल है, हजरत पूछना चाहता हूं, ये हबशे का नामालूम सा फर्द जिसे बाप का भी पता नहीं था, बिक गया था छोटे होते, जिसे अम्मा का भी इलम नहीं, भाइयों का भी पता नहीं, बहनों का भी पता नहीं, खानदान भी कोई नहीं है, हसब नसब भी कोई नहीं है, कबीला बिरादरी भी नहीं है, बैकग्राउंड भी नहीं है, माल पैसा भी नहीं है, दौलत जमा पूंजी भी नहीं है, सेम जर्रो गौहर भी नहीं है, कोई मोती झोलियों में डाले नहीं है, लेकिन क्या वजह है? कायनात के महबूब को कायनात के रब ने बुला के जन्नतों में क्या सुनवाया? महबूब इसको इतना कीमती कर दिया गया है कि इसकी कदमों की चाप से हम जन्नत की हूरों को लोरी देते हैं, ये तेरा बिलाल मोमिन बंदा है। ईमान ले आए, अपने कुर्ब जवार में जो काम करते हैं ईमान से खाली हैं,
कोई सिख है, कोई हिंदू है, कोई ईसाई है, कोई नन मुस्लिम है, उनको ये दावत, दावत ताजदारे अंबिया, आपने अपनी दुकान अपने घर पे खुद देनी है। ये जिम्मेदारी सिर्फ उलमा की नहीं है, वो आपसे टेबल टॉक करते हैं, वो आपसे गुफ्तगू करते हैं, वो डेली आपके साथ उनका रहन सहन है। मेरी माए बहनें सुन रही हैं, घरों में अगर कोई काम काज करने वाली लड़की है, कोई औरत है, कोई आपा है, कोई मौसी है, इस तरह के जो किरदार हैं, ये भी हमारी दावत, दावत ताजदारे अंबिया उसका हिस्सा है। इनको दावत देनी है और उन्हें कहना है कि ईमान ले आओ। और जो हम मोमिन है, खुद को भी दावत देनी है, मोमिन हो जा। मोमिन, मोमिन कैसे होता है, एक मिसाल देने लगा हूं। जो सही काम है ना, वो अगर ना करे तो करवाओ, अगर गलत काम करे तो इससे छुड़वाओ। गलत करे तो छुड़वाओ। कैसे छुटवाते हैं? मैं गेट नंबर 3 बाबुर रहमा मस्जिद नबवी के बाहर था और ये मिसाल मुझे आज तक नहीं भूली। मेरे एक प्रोफेसर थे, बड़े टॉप के, बड़े बावकार से, जी शऊर से, अल्लाह ने बड़ी सलाहियतों से नवाजा था। मैं इशा की नमाज पढ़ के बाहर गेट पे खड़ा था कि कोई पाकिस्तानी, कोई दोस्त अहबाब, कोई बुजुर्ग, कोई हाजी, कोई उम्रे पे आए हुए शख्स, कोई मजबूरी परेशानी, या उनको कोई पूछना हो तो चले, कुछ देर हम वहां रुकते थे। इसी दौरान मैं अपने उस सर को देखता हूं, प्रोफेसर साहब को, कि किसी दोस्त के साथ उसी गेट से निकले हैं और आगे को सूके इब्राहिम की तरफ, जिस तरफ मदीना हाई कोर्ट है, उधर को चले गए। लेकिन कुछ देर के बाद मैं उन्हें देखता हूं कि वो जल्दी जल्दी वापस आ रहे हैं, मस्जिद के गेट पे आए, जूता उतारा है, अंदर गए हैं, फिर बाहर निकले हैं, फिर वहां गए हैं, फिर वापस लौटे हैं। जब फिर वापस आए तो मैंने कहा, सर को मसला है, आप बड़े परेशान हैं, मैंने आपको पहले कभी ऐसे नहीं देखा, आप पहले भी गए थे, फिर आए, फिर गए, फिर आए। कहने लगे, ये मेरा कोई मामला है वो। मैंने कहा, सर स्टूडेंट हूं आपका, तालब इलम हूं, कोई मसला है मुझे बताएं, मैं आपका साथ दूं। कहने लगे, नहीं मेरा अपना मामला है। खैर, वो फिर जाके जब वापिस लौटे तो मैं भी साथ साथ। मैंने कहा, उस्ताद जी जो भी प्रॉब्लम है, मैं यहां सिर्फ किताबें पढ़ने नहीं आया, लाइब्रेरी की हर इंसान खुली किताब है, ये जो आज सबक पढ़ रहा हूं वो किताबों में दर्ज था ही नहीं, सबक जो पढ़ाया जमाने ने, ये कुछ नया देख रहा हूं। कहने लगे, साथ आ जा। आगे गए, एक जगह पे रुके, वहां कुछ देर रुक के अपने आप से बोले, बात की, और फिर मुझसे मुखातब हुए। कहने लगे, जब किसी के घर गए हूं, वापस निकले तो उससे इजाजत लेके दुआ सलाम करके आते हैं कि नहीं? मैंने कहा, जी। कहते हैं, यही शानदार लोगों की अलामत है। मैंने कहा, जी। कहा, आज एक मेरा दोस्त आ गया, मैं अल्लाह के घर में आया हुआ था, वहां मेला में बाहर निकला तो मुझे एहसास ही नहीं हुआ कि मेरे महबूब ने मुझे कोई दावत दे रखी है कि जब रब के घर से भी निकलो तो बातचीत करके, अलैक सलैक करके, दुआएं शुआएं मांग मंगवा के करके, तो मैंने, मुझे तवज्जो ही नहीं रही कि मैंने बाहर कौन सा कदम रखा है, और मुझे याद ही नहीं रहा कि मैंने दुआ पढ़ी है कि नहीं पढ़ी। बातें करता करता मैं वहां पहुंच गया, मैंने उनसे इजाजत ली और अपने नफ्स को मैंने कहा, देख आज तो तू प्रोफेसर का नफ्स है और तूने दोस्ती में मुझे मेरे रब से गाफिल किया है, याद रख आज तुझे इस जुर्म की सजा दे रहा हूं। वही काम तेरे से 3 दफा करवाऊंगा, अगर नेक्स्ट में ऐसी गलती की भूला ना तो फिर ये काम 11 गुना ज्यादा करवाता चला जाऊंगा। लिहाजा 3 दफा वहां पे गया हूं, फिर वापस आया हूं, शऊर से जूते उतारे हैं, पहले दायां कदम अंदर रखा है, अल्लाहुम्मा फ्तहली अबवाब रहमतिक पढ़ा है, फिर इसे बाहर निकाला है, और जौन सा कदम रखना था वो रखा है, और फिर अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फजलिक पढ़ा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू। हम मोमिन हैं मगर हम कहते हैं, चल कोई गल नहीं यार, फिर की होया। ईमान में खुद को भी उस रिंग में, उस दायरे में लेके आए, फिर मजा रहेगा। हजरत, तीसरी चीज जिससे जिंदगी कीमती होती है और हमें उसकी जरूरत है आज, वो है अमल, वो है अमल, प्रैक्टिकल। थ्योरी बड़ी है, सोचे बड़ी हैं, इकबाल बड़ा उपदेशक है, मन बातों में मोह लेता है, गुफ्तार का गाजी बन तो गया, किरदार का गाजी बन न सका। ईमान तो यह है, अल्लाह एक है,
मगर अमल कहता है, अमल क्या कहता है? ईमान कहता है अल्लाह की तौहीद जरूरी है, अल्लाह वहदहू ला शरीक है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। और इकबाल तर्जमा करता है, जुबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, गर दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। जुबान क्या कह रही है, ईमान क्या कह रहा है, अल्लाह तू अकेला है। रट्टा कह रहा है कुल हो अल्लाह हो अहद, रट्टा कह रहा है वह इला हुकुम इला हम वाहिद। ईमान बोल रहा है तुम्हारा रब एक है, जुबान कह रही है इया का नाबुदू, लेकिन अमल क्या कह रहा है, कभी अरश पर कभी फरश पर, कभी तेरे दर कभी मेरे दर, कभी इनके दर कभी उनके दर, कभी दर बदर गमे आशिकी तेरा शुक्रिया मैं कहां कहां से गुजर गया, वहां तो ना आ सका जो रब का दर था, वहां तो ना आ सका, उस दर पे तो ना आ सका। लोगों नोट कर लो, ईमान वाली सिम रखते हो तो इसकी दिन में 5 मर्तबा अल्लाह के हां शनाख्त होती है। दोबारा समझ ले, धोखे में ना रहना। जिस तरह अंगूठा रखे यहां पे गुजरात में और इस्लामाबाद से आपका पूरा डाटा नादरा आपको मुहैया कर देती है, आप कौन हैं, बच्चे कितने हैं, सारा कुछ क्या है, बिरादरी कौन सी है। मेरे भाइयों, बंदे को दिन में 5 मर्तबा रब के सामने अल्लाह के घर में आके पेशानी रखेगा तो ये लकीरें बंदे की शनाख्त करती हैं कि ये बंदा रब का है। सिमें तो सारी कंपनी ने बनाई है, लेकिन ये आपके नाम है, बंदा सही है, 2 नंबर नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा, कुरान कह रहा है, लनस्फअम बिन नासिया नासियतिन काजिबतिन खातिया, जिसने दिन में 5 बार आके अपनी शनाख्त रब के यहां नहीं करवाई होगी, हम इस पेशानी को पकड़ेंगे जकड़ेंगे। लनस्फअम बिन नासिया नासियतिन काजिबतिन खातिया, ये झुठलाती रही अपने अमल से, कहती रही कुछ भी नहीं होना, ये एवं डराई जाते हैं, ये जहान मिठा अगला किस डिठा, हासन कबर लग सन खबर कुछ भी नहीं होना, आईदा मितना व कुन्ना तो राबा, मर के मट्टी मिल जाएंगे, मट्टी हो जाएंगे, फिर हमें उठाया जाएगा, फिर कोई हमें पूछेगा, कोई हिसाब नहीं, कोई किताब नहीं, कोई अजाब नहीं, कोई कबर का मसला नहीं। ये सब ऐसी बातें हैं। कहा लनस्फअम बिन नासिया नासियतिन काज़िबा, ये हक को झुठलाने वाली, माद को झुठलाने वाली, अंजाम को झुठलाने वाली, कबर नशर हशर को झुठलाने वाली, आखिरत को झुठलाने वाली, नतीजे के दिन को झुठलाने वाली, रब के रसूलों को झुठलाने वाली, मोहम्मद करीम अली सलातो वसलाम के फरामीन को झुठलाने वाली, ये रब्बुल आलमीन को झुठलाने वाली। और झुठला के क्या करती थी, खातिया, गुनाहों की दुनिया, गुनाहों की दलदल, जुर्म की दुनिया, जुर्म के मैदान, जिना की दुनिया, जिना के मैदान, शराब की दुनिया, शराब के मैदान। ये गई हर वहां जगह पर जहां से रहमान ने रोका था, लनस्फअम बिन नासिया नासियतिन काज़िबतिन खातिया, और इसे पेशानी के बल जहन्नम में डाला जाएगा। और कैसे डाला जाएगा, झूठ। कुरान कभी नहीं बोलता, कहा 70 हाथ लंबी जहन्नम के अंदर गर्म की हुई लोहे की सलाख ली जाएगी। सज्जी बनती होगी गुजरात में, देखी होगी मुर्गियों को कैसे ऊपर से बाल उतार के अंदर पेटे का जो हिसाब किया जाता है गर्म पानी में मार मार के, फिर उसकी दुबर से सलाख डाल के गर्दन से निकाल के आग पे गाड़ के घुमा घुमा के उसके शोरे शराबे निकल निकल के मट्टी पे गिर गिर के, फिर बड़े मजे से खाते हैं, जी ये बलोची सज्जी है, ये फुलानी सज्जी है। हां, जो तेरे साथ सज्जी बनने वाली है, खुदूहु फगुल्लू, पकड़ो इस झुठलाने वाले को। क्या करता रहा, क्या करतूते थी। वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरी अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना, अल्लाह वो करतूत ना करवाना जिसके पूरे नतीजे में मैं रगड़ा जाऊं, पकड़ा जाऊं,
70 हाथ लंबी, ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه, इसको परो दो उसमें जैसे तिक्के और मुर्गियां परो के सलाखों के ऊपर जो है उनके ये फराई ये सज्जी ये जो कुछ बनाते हो ये कबाब, ये दुनिया में तुमने अजाब की शक्लें देखी लेकिन तू भूल गया, खा के डकार दे गया, तेरी जिंदगी मेरे खिलाफ बगावतों में गुजरी, तूने जुबान से बोला अल्लाह एक है, प्रैक्टिकली तूने क्या किया, हाथ की लकीरों का फकीर बना रहा, हथेलियां दिखा दिखा के अपना मुस्तकबिल और अपने अहवाल पूछता रहा, ओए काश तेरे अंदर ईमान होता, तू बोलता हाथ की लकीरों पे ना जाए गालिब, नसीब उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते। तूने कहा रब राजिक रब मालिक, जुबान बोली ईमान बोला, कुरान बोला हदीस बोली, रहमान बोले पैगंबर साहिब कुरान बोले, कहते रहे लोगो राजिक अल्लाह मालिक अल्लाह, मां के पेट में नाड़ू से नेटो सप्लाई देने वाला, जब कटी तो मां के दूध के दो चश्मे देने वाला, जब खुश्क हुए दो पांव दो हाथ चार देने वाला, जन्नत में 8 नहरें देने वाला, जितनी चूच उतना दाना देने वाला, जहां जहां पेट वहां रिजक के गेट खोलने वाला, तू उसको भूल के कहने लगा कौन सा नग पहनू कौन सा पत्थर पहनू कि मेरा जो है वो रिजक कुशादा हो जाए। अरे भूल गया, ये जो पत्थर लेके पहने हैं ना, अगर ये नीयत है तो सोच अकीक पहन फुलान पहन फिरोजा पहन, तेरा ईमान का तकाजा था, ये पत्थर खाक बदलेंगे मेरी किस्मत को, मैं जहां रख दूं ये करवट ले नहीं सकता, जो खुद करवट नहीं लेता मेरे हालात बदलेगा। अपने अमल को देख, अपने रवैये को देख, मुआमलात को देख, कुछ सोच अमल वो कर जो एक्सपोर्ट क्वालिटी का हो। गुजरात वालों को तो एक्सपोर्ट का बड़ा पता होगा, मेरे शहर में एक मोहल्ला है तारकाबाद, वहां हर कंपनी के जूते का भी पेर सेल में पड़ा होता है। मैं एक दिन गया, मैं जाके मिला दुकानों से मुख्तलिफ देखने के बाद, मैंने कहा यार इसमें क्या प्रॉब्लम है, आप इसको बी पेयर क्यों कहते हैं, मार्केट में तो इसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है। मालिक उठा और दुकान वाला मुझे कहने लगा जी जरा इसको चेक कीजिए, इसके नीचे एक ठप्पा लगा हुआ है। मैंने देखा लगा हुआ था, कहने लगा जी ये बी पेयर है। मैंने कहा हुआ क्या, कहते हैं जी कंप्यूटर ने इसको निकाल के बाहर कर दिया, ये एक्सपोर्ट होने के काबिल नहीं है, कंपनी भी वही है, मशीनें भी वही है, सारा कुछ वही है। मैंने एक जूता पकड़ा, मैंने कहा इसमें नक्स बता क्या है, उसने दिखाया कि थोड़ी सी सिलाई का तोपा बराबर लेवल का नहीं लंबा लगा हुआ था, थोड़ा सा लंबा, कहा यह वजह है कंप्यूटर ने बाहर निकाल दिया, यह बाहर नहीं जा सकता क्योंकि बाहर की दुनिया का एक मेरिट है, तेरा मेरा अमल यहां नहीं आसमान पर जा रहा है, एक्सपोर्ट हो रहा है। मामूली सी चेंज हो गई, ज्यादा हो गया कम हो गया, अगर जूते की कीमत गिर गई वो धक्के खा रहा है, भी पेर बन के सेल में पड़ा हुआ है, तेरे मेरे अमल में अगर इखलास की थोड़ी सी कमी हो गई, मटेरियल वो ना हुआ जो चाहिए था, या फिर स्टाइल वो ना हुआ जो रब ने मोहम्मद रसूल सल्लम को दिया था, डिजाइन बदला तो भी गया, मटेरियल में कमी बेशी आई तो भी गया। मटेरियल इखलास को कहते हैं और स्टाइल सुन्नत को कहते हैं, इन दोनों में कहीं भी कमी आ गई तो तेरा मेरा अमल भी उस जूते की तरह मुंह पे मार के दुनिया पे धक्के खाता रहेगा, जहां जाना है वहां नहीं जा सकेगा, खुद को नहीं मनवा सकेगा, तेरे लिए कुछ करवा नहीं सकेगा। इसके लिए एक मिसाल और या सलाम, वो जो मिसाल है अगर दिल पे लग गई तो मेरा रब समझा देगा। मेरा एक बच्चा नौजवान ये दिसंबर टेस्ट में बैठा हुआ, पेपर दिया उसने, मैं निगरानी कर रहा तो पेपर उसका जो सवालिया पेपर था उसको देखने के बाद जो उसने जवाब लिख रहा था मुझे बड़ी परेशानी हुई। उसके वालिद साहब थोड़ा बहुत जानते थे मुझे, कभी पूछ लेते थे, मैंने उनके नंबर पे मैसेज कर दिया, खैर है आपका बेटा पेपर नहीं दे रहा, आपका बेटा पेपर नहीं दे रहा। अगले दिन उसी सीट पे वो बच्चा मैं करीब गया, वो बच्चा मुझे घूरे जा रहा है। मैंने पूछा बेटा खैर है आप बड़े परेशान हैं, कहते सर आपको पता है
मैंने कहा नहीं बेटा मुझे नहीं पता आपको क्या मसला बना है, आप परेशान क्यों है? कहते सर आपको पता है। कहा बेटा बोलो तो नरमी से, हुआ क्या है, गुस्से क्यों हो रहे हैं आप, क्या परेशानी है मुझे बताएं तो सही। कहने लगा सर कल मैं इस क्लास में था। मैंने कहा जी बिल्कुल आप थे। सर मैं इसी चेयर पे था। मैंने कहा जी बेटा। कल आपने मुझे आंसर शीट भी पकड़ाई। मैंने कहा जी बेटा। आपने वो सवालिया पेपर। मैंने कहा जी। कहते फिर आपने मेरे पापा को क्यों मैसेज किया कि इसने पेपर नहीं दिया, उन्होंने मेरी अच्छी खासी वाट लगाई है। अल्लाह अकबर, कितने सवाल किए उस बच्चे ने मुझसे। लोगों हैरान हो जाओ, वहाबी हो तो मान मत करना, सुन्नी हो तो सुन के अनसुनी मत कर देना, इंसान हो तो इंसानियत के लेवल पे आके देखना। तेरी मेरी मस्जिद, तेरी मेरी बनाई हुई कोई मस्जिद नहीं थी, शहर मदीना का था, मस्जिद वो थी जिसे महबूब ने हाथों से बनाया था, जिसके पिल्लर खजूर के तने थे, जिसका छप्पर खजूर की शाखे था, जिसमें मेरे महबूब ने पसीना गिराया था, जिसके फर्श पे मेरे आका ने पेशानियां गाड़ी थी, जहां आसमान की बारिश ने जमीन के गारे से कीचड़ बनाया था, जहां मेरे महबूब के हाथ घुटने पांव लगे थे। इस मस्जिद में उस दौरे नबूवत में वही के जमाने का एक खुश नसीब सिहाबी जो आंखों से दीदार करता है, सीने को पैगंबर के अलम नशरहला का सदरक के सीने से लगाता है, हाथों को मुसाफे के लिए हाथों में देता है, आके मस्जिद नबूवी में नमाज पढ़ रहा है। तू मैं अपने बाबा के सामने पढ़े तो कितने ख्याल से पढ़ते हैं, मौलाना कारी साहब के सामने पढ़े तो कितनी तवज्जो से पढ़ते हैं, मूवी कैमरे के सामने पढ़े तो फिर और ही ज्यादा, के जनाब कहीं ये अपलोड ना कर दी जाए, होती है ना फिक्रें, अपलोड अपलोड। नमाज पढ़ के आया, मेरे महबूब के पास बैठा, दाद मिलनी चाहिए थी, शाबाश मिलनी चाहिए थी, वाह वाह मेरे प्यारे सहाबी, मस्जिद नबी में तूने नमाज पढ़ी, मजा आ गया। आपने कहा इर्जी फसल्ली फइन्नक लम तुसल्ली, तमाम मसालिक के सारी मसाजिद के सारे जितने जहां जहां भी लाइब्रेरियां हैं ये हदीसे पाक मौजूद होगी, इर्जी लौट जा, फसल्ली नमाज पढ़, इन्नक लम तुसल्ली तूने नहीं पढ़ी। सहाबी कह सकता था कि नहीं आका मैंने आपके सामने वुजू किया है, आपके सामने आया हूं, क़याम मैंने कराया, सना मैंने पढ़ी है, फातिहा मैंने पढ़ी है, सूरत मैंने मिलाई है, रुकू मैंने किए हैं, सजदे मैंने किए हैं, तशहुद मैंने किया है, आप कहीं और मसरूफ तो नहीं थे, मुझे आपने देखा नहीं, मैंने तो पढ़ी है, नहीं बोला सामने से। ये आदमियत भी होती है, इंसानियत भी होती है। तीन हस्तियों के पास इलम बड़ा था, एक हस्ती रब से मुनाजरा कर बैठी, शैतान बन गई, फरिश्ते मुबासा कर बैठे लेकिन फौरी रुजू किया तो जान छूटी, सुबहानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना। तीसरी हस्ती को भी रब ने सारे इल्म सिखाए थे लेकिन भूल हो गई, जन्नत का दाना खा बैठे, दलीलें नहीं दी, अल्लाह मुझे तो शैतान ने कहा था वकासमाउमा, वो कहता था जन्नत की अलॉटमेंट मुस्तकिल मिल जाएगी, ये तुम फरिश्ते बना दिए जाओगे, खा लिया तो क्या हुआ, कोई दलील नहीं, कोई उजर नहीं, कोई मुबासा नहीं, कोई मुनाजरा नहीं, नजरें झुका ली। रब्बना ज़लमना अनफुसना फइन लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, अल्लाह गलती हो गई है माफ कर दे, अल्लाह गलती हो गई है, फिर नहीं होगा। सहाबी चुप करके उठे, फिर नमाज पढ़ने चले गए, फिर आया, आपने कहा जा तूने पढ़ी नहीं, पड़ी तो थी लेकिन एक्सपोर्ट क्वालिटी की नहीं थी जो ऊपर जाके रब को मनवा सके। फिर पढ़ के आए, आका ने कहा नहीं पढ़ी। और मेरे भाइयों लमाए फिक्रिया है, लड़ गए हम अपने अपने मसलकों के साथ, गड़ गए हम अपनी अपनी जगह पर, जिंदगी को कीमती बनाना है, वो साइंस पढ़, वो इलम पढ़ जो आसमान से उतारा गया, और वो ईमान ला जिससे जिंदगियां कीमती बनती हैं, वो अमल कर जो तुझे परवाज दे सके, पर कटे हूं तो ताकते परवाज नहीं रहती है, और अमल के दो पर हैं, एक इखलास और दूसरा सुन्नत,
लाखों अमल कर ले तौहीद नहीं बेकार है, करोड़ों अमल कर ले, नेकियां कर ले, जमा पूंजी लगा ले, रिया आ गई मुंह पे मारा जाएगा। पढ़ा हुआ कुरान सारी जिंदगी का, दिए हुए सदके सारी जिंदगी के, पाले हुए यतीम, संभाले हुए मिस्कीन, और निगरानियां करता रहा बेवाओं की, देता रहा जमा पूंजी, लेकिन क्या हुआ, जहन्नम में डाल दिए गए। वो सरहदों का मुहाफिज, वो मुजाहिद, वो गाजी, वो दलेर, वो शेर, कटी हुई गर्दन हथेली पे रखी हुई रब के सामने लेके गया, लेकिन अमल रब को मनवा ना सका। कहा तूने ये इसलिए सारा कुछ किया था कि लोग कारी कहें, लोग सखी कहें, लोग मुजाहिद कहें, फकद कील, थैंको जहन्नम में डाले गए कि नहीं। अमल पे मान ना करना, खालिस ना हुआ तो बेकार है, बोझ है। दो नंबर नहीं चलेगा, एक नंबर के लिए उसका मटेरियल सही होना चाहिए, इखलास रिया नहीं, तौहीद। दूसरे नंबर पे सुन्नत, तेरी मेरी मर्जी का अमल अल्लाह को नहीं चाहिए। वक्त के सहाबी ने अकड़ नहीं दिखाई, कहा महबूब जो गलती है वो बता दे मुझे, जो अच्छी से अच्छी आती थी मैंने पढ़ी, काश आज का मुसलमान ऐसा हो जाए। इसे पहले तो कोई कहता नहीं, तो जे कह दे ना तो अगू कहने भाजी तुम अपनी पढ़ो, मेरी फिक्र ना करो। मैंने एक भाई को मसा करते हुए कह दिया, भाजी गर्दन का मसा रसूल सलम, कहते भाई तुम अपनी करो, मेरा चलता। मेरे महबूब अली सलातो वसलाम ने वुजू किया और वुजू करके दिखाया और फिर कहा मन ज्यादा अला हादा, मन ज्यादा अला हादा। मुझे वो सर्विस की दुकान के जूते का एक लंबा तोपा, जिसमें थोड़ा सा कंप्यूटर में वो मशीन में सुई पूरी नहीं लगी, एक लेवल से लंबा हो गया, रिजेक्ट होके पड़ा था। महबूब ने कहा वुजू करके दिखाया और कहा फमन ज़ादा अला हादा फकद असा व ज़लमा व तअद्दा, जिसने इससे बढ़ के कुछ किया। हम कहते हैं बहुत अच्छा किया। हकीम तारिक महमूद चुगताई ने किताब लिखी साइंस और हदीस, और उसमें गर्दन के मसे के फवायद लिखे, कहता है बहुत अच्छा। महबूब कहते हैं फकद असा आ, इसने बुरा किया। वह तअद्दा, ये अपनी हद से बढ़ गया है, जो मैंने हद रखी थी ये उस हद से निकल गया है। वह ज़लमा, इसने जुल्म किया है, अपने पे भी, सुन्नत पे भी, अमल पे भी, दीन पे भी, शरीयत पे भी, हदीस पे भी, कुरान पे भी, महबूब साथ भी, रहमान साथ भी। क्यों? वज़ उस शय फी महल्ले ही, जो जहां रखेगा वो वही की होगी तो बात बनेगी लोगों। लेकिन मैंने और आपने अपने अमल जो मर्जी थे वैसे ही रखे, अना नहीं छोड़ी, अना। फिर सही कैसे होंगे, जिंदगी कीमती कैसे बनेगी? जिंदगी कीमती बनाने के लिए तो अना मारनी पड़ती है। इस हवाले से खुसूसी गुजारिश करना चाहूंगा बाबा जी के उन जुमलों की, वो कहते हैं कि फूलों का तू अतर बना, फूलों का तू अतर बना, ते अतरां दा फिर कड़ दरिया, तोले माशे दी शीशी नहीं, अतरां दा फिर कड़ दरिया, ते माड़े मोड़े एवं तुंबे शुंबे ला के आ नहीं, अत्रां दा फिर कड़ दरिया, ते दरिया विच फिर रज के ना, ते चुबी शुबी ला के बाहर नहीं निकलिया, फिर मच्छियां वांगू तारियां ला। फुल्लां दा तू अतर बना, ते अत्रां दा फिर कड़ दरिया, ते दरिया विच फिर रज के ना, मच्छियां वांगू तारियां ला, फिर भी तेरी बो नहीं मुकनी, पहले अपनी मैं मुका। मैं हमारी मरती नहीं, मैं सुन्नी, मैं शिया, मैं वहाबी, मैं देवबंदी, मैं बरेलवी, मैं ये, मैं वो, मैं दुनियादार, मैं चौधरी, मैं राठ, मैं खान, तेनों नहीं पता मैं कि मैं ये मैं ना किया कर, ये मैं नहीं सजती, ये रब को सजती है। अगर मैं करनी है तो अपनी गलतियों पे देख के अल्लाह मैं गुनहगार हूं माफ कर दे,
अल्लाह में गुनाहों पे शर्मिंदा हूं, माफ कर दे। ये अपनी मैं मरेगी तो समझ आएगी। सहाबी ने मैं मार दी, कहने लगा महबूब मुझे समझ नहीं आ रहा, आपने बताया तेरे रुकू में कमी है, तेरा सजदा सही नहीं है। दुनिया का बदतरीन चोर वो है जो नमाज में चोरी करे, और नमाज की चोरी क्या है? अल्लज़ी ला युतिम्मु रुकूअहा वला सुजूदहा, जो उसके रुकू और सुजूद का ख्याल और ध्यान नहीं रखता। हजरात ये तीनों काम याद रखिएगा, इलम, ईमान और अमल, ये बंदे को कीमती बनाते हैं। और अमल करके इतराना मत, अमल करके संभालना। हम अमल कर लेते हैं, संभाल नहीं सकते। अमल करके संभालना ना गया, सेव मूड में ना लेके आए गया। 89 में कंपोजिंग का काम ज्यादातर पेंटर कातिब करते थे, कहीं कहीं कंप्यूटर थे, बिजली इतनी ज्यादा लोड शेडिंग होती नहीं थी। हमें एक काम करना था, हम काम करते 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 उसको ऑप्शन ना दे सके, वो सेफ जो करना होता है, अल्लाह का करना हुआ, बिजली का झटका लगा, हमारी दिन भर की हुई कंपोजिंग सारी एक झटके से चली गई। बड़ी परेशानी हुई, समझ आ गई कि जो करना है उसे महफूज भी करना है। तो इस हवाले से खुसूसी तौर पर गुजारिश करना चाहूंगा, हमारे पास इतनी जमा पूंजी पहले ही नहीं है, जो है वो सेफ नहीं कर पाए, तो सेफ करें। सेफ कैसे होती है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, अतद्रून मल मुफलिस, जानते हो मेरी उम्मत का कंगाल फकीर कौन है? कंगला फकीर मुफलिस। आपने क्या कहा? फकीर कौन है, मुफलिस कौन है? सहाबी ने क्या जवाब दिया? जिसके पास दिरहम दिनार नहीं। आपने कहा दिरहम दिनार वाला मुफलिस नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो नेकियां अच्छाइयां बुराइयां अमलों के ढेर लेके आएगा, नमाजें रोजे जकात लेके आएगा, लेकिन कयामत के दिन जब आएगा, किसी को मारा होगा, जुल्म किया होगा, गाली दी होगी, बोहतान लगाया होगा, खून बहाया होगा, थप्पड़ मारे होंगे, ये आ जाएंगे और कहेंगे अल्लाह तेरी अदालत, हम छोटे थे, हम मजबूर थे, हम बेबस थे, हम ताकत वाले नहीं थे, जुल्म करता रहा मारता रहा। एक को डील करवाई जाएगी, वहां करेंसी तो होनी नहीं, यूरो रियाल रुपए पैसे तो होंगे नहीं, दिरहम और दिनार तो है नहीं, अमल से वहां पे डील होगी। कहा जाएगा चल, पहाड़ों के अंबार लगे हुए, अमल नामे रब के यहां, उसको राजी करके इसकी नेकियां देके रवाना कर दिया गया, दूसरा तीसरा चौथा पांचवा, अमल खत्म होते गए, अभी साइल पड़े हैं, मुद्दई मौजूद हैं, उनके अमल उनकी बुराइयां इसके खाते में डाल के, इसके ऊपर गुनाहों की गठड़ियां डाल के जहन्नम में फेंका जा रहा है। सवाल करें अपने नफ्स से, पूछें इसमें कमी थी अमल की, अमल बड़े थे लेकिन संभाल नहीं सका था। हम पहले तो नेकी नहीं कर पाते, करते हैं तो किसी की गीबत करके गए, चुगली करके गए, और किसी को गिरा के गए, गाली दे के गए, किसी पे बोहतान, किसी पे कीचड़ उछाल के, किसी की जात याद से खेल के, किसी की इज्जत से खेल के, किसी के घर की बात करके, हमने वो रवैया अपना रखा है, अमल पहले है नहीं, जो है वो ऐसे गवा दिए। तो अपने आमाल को सेफ करना, कीमती हो जाओगे। वतवासौ बिल हक, ये चारों चीजें हक हैं जो पढ़ी गई हैं तीनों, इनकी दावत देना यह भी जिंदगी को कीमती कर देता है। आपने सैयदना अली अल मुर्तजा से फरमाया, आपको पता है जनाबी अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु पे कर्जे बड़े थे, कारोबार कोई था नहीं, परेशानी के मामलात रहते थे, और जो कर्ज की दुआ सिखाई है आपने सैयदना अली अल मुर्तजा को सिखाई थी, वो कर्ज की दुआ, वो जुमले अल्लाहुम्मक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व अग्निनी बिफज़लिक अम्मन सिवाक, ये जब यमन के गवर्नर बनाए गए, क्या कहा महबूब ने? आप जा रहे हो, दावत दोगे, कोई माने या ना माने, घबराना नहीं कि इतने लोग होने चाहिए। एक शख्स भी तेरी हक की दावत पे सही रस्ते पे आ गया, तेरे लिए सुर्ख ऊंटों की तिजारत से बेहतर है।
इस दावत को हकीर न जाना करो कि यह जो मिंबर और मेहराब की दावत है यह दुनिया की सारी जमा पूंजियों से महंगा काम और कारोबार है। और यह जिम्मेदारी सिर्फ उलमा की नहीं, ठेले पे बैठ के, दुकान पे बैठ के, रेड़ी पे बैठ के, ऑफिस में बैठ के, अपनी मिल में बैठ के, फैक्ट्री में बैठ के, जहां जहां भी आपकी अप्रोच है, काउंटर पे बैठ के, राबते में रह के, कम्युनिकेशन की दुनिया में आप हक बात की दावत, किताब व सुन्नत की दावत इस बात के साथ, सही दलील के साथ लोगों को दिया करें, हक की तरफ बुलाया करें, ईमान की तरफ बुलाएं, इलम की तरफ बुलाएं, किताब व सुन्नत खुद भी पढ़ें, जैसा कि मैंने उस डॉक्टर साहब की मिसाल दी, आप भी पढ़ सकते हैं, आप भी करें। और जुबान की दावत और होती है, अपने बच्चों को अमल की दावत दें। बच्चे हमारी गुफ्तार नहीं, हमारा किरदार देखते हैं। आप बच्चे को 100 दफा कहें पुत्र नमाज पढ़े अगर, उसे नहीं पता, लेकिन आप अपने घर में और कुछ नहीं करें, सिर्फ सुन्नते जाके जाए नमाज बिछा के पढ़े, आपके छोटे छोटे बच्चे जिन्हें यह भी पता नहीं नमाज पढ़नी है, वो आपके साथ आके कभी खड़े होंगे, कभी रुकू में जाएंगे, कभी सजदे में पढ़ेंगे, कभी आपकी पीठ पे चढ़ेंगे, कभी जो आपके आगे आएंगे, आप दुआ मांगना शुरू कर दें, वो देख के आपको नन्हे मुन्ने, आप 100 दफा कहें दुआ मांग, शायद वो तवज्जो ना करे। तो इस दावत को गुफ्तार से निकाल के किरदार में लेके आना है, यह कामयाबी की अलामत है और इससे जिंदगी बनती है। हजरात, तीन या चार बातें आप इंतजाम कर लें जिन्हें लाना है, मैं यहीं अपनी गुफ्तगू को स्टॉप देना चाह रहा हूं। हजरात, हर इंसान अपने आप को अच्छा कहता है, दूसरे को बुरा कहता है, ये रीत चल निकली है, लेकिन नहीं, हम इंसान हैं, फरिश्ते नहीं हैं, लाखों बुराइयां होंगी, लेकिन आप यकीन करें, जब से कलमा पढ़ा है सारी दुनिया मिलकर ढूंढ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद वहाबी हो सही मानों में, आपको किसी ढेरी पे नजर नहीं आएगा। जितनी मुश्किलें आ जाएं, औलाद मिले ना मिले, रब पे तवक्कुल, जब से मोहम्मद रसूलुल्लाह पड़ा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लाख कुताइयां होंगी, लेकिन महबूब के अलावा किसी को दिल नहीं दिया, मुक्तदा पेशवा अपना इमाम नहीं बनाया, सारी दुनिया नाराज होती होगी। और ये गुफ्तार की भी दावत है, किरदार की भी दावत है। और भाइयों, तीसरा पहलू देखें, हम जब से रब के बंदे बने हैं ना, आपको पूरी दुनिया वहाबियत में मलंग नजर नहीं आएगा। वजह है, वो गुफ्तार की भी दावत है, किरदार की भी दावत है। हमारे पास जाए नमाज की कमी नहीं है, सज्जादा जाए नमाज को कहते हैं, मगर ये आपको कहीं रब की दरबार के होते हुए बंदों की दरबार पे सज्जादा नशीन नजर नहीं आएगा। वजह है कोई, गुफ्तार भी है, किरदार भी है, फरिश्ते नहीं। और लोगों, आप दंग रह जाएंगे, पेट लगे हुए हैं हमारी जमात को भी, दावत देते हैं, इंसान हैं, फरिश्ते नहीं, बड़ी कमी बेशी आऊंगी, लेकिन जब से पढ़ा है ना कि यतीम का माल खाना पेट में अंगारे भरने के मुतरादफ है, पूरी दुनिया में सिर्फ एक हवाला दे दो, बच्चे का बाप मरा हो, बच्चा छोटा हो, यतीम हो, उसके घर से मेरी मस्जिद के कारी खतीब या आलिम ने कुल तीजे साते दसवें या चालीसवें के नाम पे कभी कोई माल मता लुकमा खाया हो, एक उंगली उठाए मैं कुर्सी छोड़ के नीचे आ जाऊं। अल्हम्दुलिल्लाह, एहसान अल्लाह का है, फखर नहीं, दावत दें, गुफ्तार से नहीं, किरदार से। लोगों, जाओ जहां दुश्मनियां होती हैं, वहां लड़ाइयां होती हैं, जहां लड़ाइयां हों वहां सबसे पहली नजर दूसरे की इज्जत पे होती है। मौका मिले, आप देखते नहीं ये वनियां हो रही हैं, ये बाजू दिए जा रहे हैं, ये रिश्ते हो रहे हैं, ये मुख्तलिफ घरों में, हम फरिश्ते हैं नहीं, इंसान है, कमी बेशियां हैं, लाख खताएं होंगी, बड़े बड़े जुर्म होंगे, लोगों नफ्स हमें भी लगा है। और पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह सबसे ज्यादा खूबसूरत मस्जिदें, बेहतरीन नौजवान कारी खतीब और आइम्मा अल्लाह ने मेरी जमात को दिए हैं। नफ्स लगा है, इंसान है, फरिश्ते नहीं। लेकिन दुश्मन जो दुश्मन सारी जिंदगी मुझे कहता रहे, कभी उसके घर में लड़ाई हो जाए, घरों में लड़ाइयां हो जाती हैं, तड़ाक तड़ाक हो जाए, तलाक तलाक की नौबत आ जाए, वो अपनों के पास गया हो और उन्होंने उसे हलाले का बोला हो, ये घबरा गया हो, पसीना आ गया हो, ये कहीं मेरी मस्जिद या मदरसे में आया हो, पूरी दुनिया में एक मिसाल दे दें, इन मुश्किलों में भी हमने कभी उसकी इज्जत पे नजर रखी हो।
एक मिसाल पूरी दुनिया में से तुझे कभी मिल जाए, जब तू हालात का मारा हुआ आया, फंसा हुआ आया, अपनों से घबरा के आया, हमने तब भी बोला 90 दिन के अंदर अंदर केस है, रुजू कर ले, तेरी बीवी है। 90 दिन से केस ऊपर चला गया है, नया निकाह, नए गवाह, तेरे हाथ में मामला है। अल्लाह की कसम, इन हालात में भी हमने अपने भाई जो सारी जिंदगी दुश्मन समझता रहा, महबूब की दावत का दामन नहीं छोड़ा, क्योंकि आका ने कहा था लअनल्लाहुल मुहल्लल वल मुहल्लल लहू, जो इस तरीके से मजे और चस्के लेता है लानती है, करने वाला भी करवाने वाला भी, ये कोई निकाह नहीं है जो इज्जत को खेले और बंटवारे करे। अल्हम्दुलिल्लाह जो मुश्किलों में दुश्मनियों के बावजूद भी तेरी इज्जत से नहीं खेला, वो तेरे दीन से कैसे खेलेगा। यही दावत, यही पैगाम, यही प्रचार। और आखिरी चीज ये है कि इस रस्ते में कोई तकलीफ आए तो सब्र करना, वतवासौ बिसब्र। जेलें भी होती हैं, फयार्स भी होती हैं, शेबे अभी तालब भी होती है, वहां ताइफ के पत्थर भी होते हैं, वहां ऊंट की ओझड़ियां भी होती हैं, वहां हिजरतें भी होती हैं, वहां जला वतनियां भी होती हैं, वहां रिश्तों से कता ताल्लुकियां भी होती हैं, वहां पीछे से पकड़ने वाले भी होते हैं, वहां सरों की कीमतें भी लगती हैं, वहां नजरबंदियां भी होती हैं, लोगों वहां पे जुगतबंदियां भी होती हैं, वहां पे महाज भी खड़े होते हैं, वहां पे बदर और उहद भी सजते हैं, 70-70 लाशें भी होते हैं, कटी हुई लाशें मिलती हैं, आंखें निकली हुई मिलती हैं, नाक कान कटे हुए मिलते हैं, मुसले कर दिए जाते हैं, और खोद जो है वो पेशानियों में चुभे हुए होते हैं, दंदान टूटे हुए होते हैं, दिल भी टूटा हुआ होता है, लेकिन इसके बावजूद भी सबर और हौसला और दावत का मैदान छोड़ के खाली नहीं छोड़ा जाता। ये पैगाम कहीं किसी जगह से अच्छा लगा हो तो मुझे मेरी कोई अच्छाई नहीं, ये अल्लाह की किताब और महबूब की जनाब की खूबी है, मेरा कोई कमाल नहीं। और अगर कोई चीज बुरी लगी हो, गलत मुंह से निकली हो, अल्लाह और उसके रसूल बरी जिम्मा है, किताब और सुन्नत बरी जिम्मा है, मेरी जमात उससे बरी जिम्मा है, वो मेरी जाती और पर्सनल गलती हो सकती है, और उसकी मैं अपने रब से मुआफी मांगता हूं। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।